यार कोशिश करो हर साल अपने दोस्तों के साथ कहीं घूम आओ। ये मौका फिर नहीं मिलेगा, क्योंकि आगे जाके जब तुम्हारे पास पैसा होगा तब टाइम नहीं होगा, और जब टाइम होगा तब पैसे नहीं होंगे। एंड बाई चांस पैसा और टाइम दोनों हो तब शायद तुम्हारे पास दोस्त ना हो। तो ये प्लानिंग, परफेक्ट टाइमिंग, इन सब का वेट मत करो, ये सब बकवास है। नहीं होगा, और जब टाइम होगा तब पैसे नहीं होंगे। एंड बाई चांस पैसा और टाइम दोनों हो तब शायद तुम्हारे पास दोस्त ना हो। तो ये प्लानिंग, परफेक्ट टाइमिंग